हमने हमेशा अपनी हर मुश्किल का हल प्रकृति में ही ढूंढा है। चाहे घोर निराशा में उगते सूरज से आशा ली हो, नदियों से बाधाओं के बावजूद आगे बढ़ना, या नन्ही चिड़िया से तिनका तिनका जोड़कर घर बनाना सीखा हो, तो आज जब हर तरफ रोग फैल रहे हैं, तो क्या प्रकृति के पास इम्यूनिटी बढ़ाने का भी कोई उपाय है? इसी प्रकृति ने हमें ब्लैक सीड, तुलसी, नीम, एलोवेरा और पुदीने जैसे कुछ बेहद शक्तिशाली हर्ब्स भी दिए हैं, जिनके इम्यूनिटी बढ़ाने वाले गुण वैज्ञानिक रूप से सिद्ध हैं। ब्लैक सीड के रोग निवारक गुणों का वर्णन बाइबल में है और पैगंबर मोहम्मद ने तो इसे मौत को छोड़कर हर बीमारी का इलाज बताया है। नीम खून साफ करता है। ब्लैक सीड ऑयल व नीम वायरस रोगाणुओं के तो उन आंतरिक जेनेटिक कणों को ही ब्लॉक कर देते हैं जो वायरस द्वारा अपनी संख्या बढ़ाने के लिए जरूरी होते हैं। यह श्वसन तंत्र और नाक में सूजन और अवरोध दूर करते हैं। तुलसी रोगाणुओं से लड़ने वाले एंटीबॉडीज बढ़ाती है। वह सर्दी, खांसी, बुखार दूर करती है। एलोवेरा बैक्टीरिया और वायरस जैसे रोगाणुओं की दीवारों को तोड़ देता है और पुदीने में मौजूद मेंथोल रोगाणुओं को कोशिकाओं में घुसने से रोकता है। इस तरह ये जीवाणु रोधक हर्ब्स इन्फेक्शन से हमें बचाते हैं। इम्यूनिटी बढ़ाने वाले इन 5 शक्तिशाली हर्ब्स का एक बेजोड़ संयोजन है न्यूट्रीचार्ज S5, जिसके हर कैप्सूल में है 200 मिलीग्राम ब्लैक सीड ऑयल, 150 मिलीग्राम 3 तरह की तुलसी का ब्लेंड, 100 पत्तियों के बराबर नीम एक्सट्रैक्ट, 5 ग्राम एलोवेरा के बराबर एलोवेरा एक्सट्रैक्ट और 10 मिलीग्राम पुदीना। तो आज ही से लें सिर्फ 1 कैप्सूल न्यूट्रीचार्ज S5 रोजाना और प्रकृति की शक्ति से बढ़ाएं अपनी इम्यूनिटी।